दोस्तों हम निकालेंगे जानवर की आवाज, ठीक है। अब हम कर रहे हैं वीडियो स्टार्ट। बकरी। बंदर। शेर। शेर की आवाज कैसे निकालूं? बकरी। शेर किया। भैंस। वही बकरी। दा- Dachu, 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 dachu. बकरी। बकरी की एक्टिंग है ये तो। बंदर। क्या? Cat. Dog. छिपकली। मुर्गा। मुर्गी। हाँ। मुर्गी। कुकुड़ुकु, कुकुड़ुकु, कुकुड़ुकु। कैट। Kaun. तोता। मिट्टू मिट्टू बोलो। मिट्टू मिट्टू बोलो। शेर।
चल कली बता कौआ अगर दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और नेक्स्ट चैलेंज बताना किस चीज पे लेके कमेंट में जरूर करना। ओके बाय बाय।